हेलो एवरीवन, मैं हूँ रुचिका एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम बात कर लेते हैं हेयर क्रिम्पिंग के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि आजकल पार्लर्स में लॉकडाउन है, तो मैं आपको ओरिजिनल बालों पर कर नहीं दिखा पा रही हूँ, पर मैं इस मॉनिक्यून पर, इस हेयर रम्बी पर आपको आज क्रिम्पिंग करके बताऊँगी कि आपको क्रिम्पिंग को कैसे करना है। तो मेरे पास ये आइकॉनिक का क्रिम्पर है और मैं इसी से अपने पार्लर में भी काम करती हूँ। तो आज इसी आइकॉनिक के क्रिम मशीन से मैं आपको क्रिम्पिंग करके बताऊँगी। ये जो हेयर डम्बी है हमारी, इसके बालों को मैंने एयर टू एयर जो है, ये देखिए आप, एयर टू एयर पार्टीशन कर लिया है। अब हम इस पर क्रिम करना शुरू करेंगे। इस तरीके से हम ऐसे ऐसे क्रिम्पिंग नीचे तक बालों को हमें क्रिम करना है। जितना आप देर इसे प्रेस करेंगे उतनी तेज क्रिम होगा हमारा। नीचे तक एंड तक क्रिम करेंगे। अरे बंद कर। ठीक, बंद कर। छोड़। तो अब इस तरह से हम ऊपर आ गए हैं। तो इस तरह से हमें सारे बालों को क्रीम
थोड़ा दूर हो जाओ। तो आप देख सकते हैं ये पीछे के बाल सारे क्रिम्प हो गए हैं। अब हम ये जो ईयर टू ईयर पार्टिंग करी थी हमने, अब हम इसकी क्रिम्पिंग करेंगे। इसका तरीका डिफरेंट होता है। आगे के बालों को कैसे क्रिम्प किया जाता है अब मैं ये आपको बता देती हूँ। यहाँ से इधर ईयर से ऐसे सेक्शन लेना शुरू करेंगे और नीचे से ऐसे सेक्शन निकालना है हमको बिल्कुल सफाई से। बंद कर। तो इस तरीके से हमने डमी के बालों को पूरा फुल क्रिम कर लिया है, आप देख सकते हैं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।